अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद टीवी के साथ मैं हूं अली रजा। नजर डालेंगे सबसे पहले हेडलाइंस पे। शर्जील इनाम मेमन के जेर इस्ताल कमरे से शराब की बोतलें मिलने पर पुलिस और जेल हुकाम इन एक्शन। 2 अफराद को हिरासत में ले लिया। मैं किसी और का ड्राइवर हूं, यहाँ 2 दिन की नौकरी के लिए आया था। शराब की बोतलों में तेल और शहद था। गिरफ्तार मोहम्मद जाम ने नई कहानी सुना दी। शर्जील मेमन सेंट्रल जेल मुंतकिल। 3 थप्पड़ 30 लाख रुपए में चीफ जस्टिस का एमपीए को बतौर सजा 15 दिन में 30 लाख रुपए डैम फंड्स में जमा करवाने का हुक्म। 1 साल तक 1800 सीसी तक की गाड़ी इस्तेमाल करने पर पाबंदी आयद। अदालती हुक्म पर इमरान शाह ने दाऊद चौहान से मुआफी मांग ली। सुप्रीम कोर्ट ने केस निपटा दिया। के इलेक्ट्रिक की गफलत से बच्चे के दोनों बाजू कटने का मामला। गिरफ्तार 7 मुलाजमीन का 4 रोजा जिस्मानी रिमांड मंजूर। नन्हे उम्र की हालत खतरे से बाहर, डॉक्टर ने मुकम्मल इलाज की यकीन दहानी करा दी। कराची में अब सिर्फ 6 मंजिला इमारतें बनेगी। सुप्रीम कोर्ट ने जायद ऊंचाई वाली इमारतों पर पाबंदी लगा दी। तजावुजात के खात्मे के लिए नवंबर तक मोहलत। तारिक रोड, जमशेद रोड ऑपरेशन। गैर कानूनी घर, दुकानदारें, होटल मिसमार। पीटीआई के आरफ अलवी सदारती दौड़ जीतने के लिए सरगर्म। लाहौर में राब्तों में तेजी कर दी। जहांगीर तरीन से भी मुलाकात, चौधरी बरादरान से भी हिमायत मांग ली। आरिफ अलवी नामजद गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर का बगैर प्रोटोकॉल लाहौर की सड़कों पर सफर। वाजिद ज़िया के बयान में मुबैना तब्दीली। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज। नवाज शरीफ की अल अजीज़िया रेफरेंस में 30 अगस्त तक का रिकॉर्ड किया गया बयान खत्म करने की इस्तदा। नैब ने रेफरेंसेस मुंतकिली के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दे दी। और मदीना में फंसे हुजाज कुराम की सुन ली गई। इंसानी बुनियादों पर शाहीन एयरलाइन के लाइसेंस की तजदीद हो गई। 300 से जायद हाजियों को लाने के लिए परवाज रवाना। उम्मीद टीवी से फिलवक्त के लिए इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए उम्मीद टीवी या फिर विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट umeedtv.tv।